our play school. Subscribe our channel and click bell icon for new updates. गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम ना क्या करने वाले हैं, लर्न टू रीड द साउंड ऑफ यू। आप बोलो कि मैम हमने साउंड ऑफ यू तो किया था। यस किया था आपने, बट वो ऐसे किया था ना आपने, बस बस इस टाइप से किया था ना। आज हम सेंटेंस करेंगे, ठीक है। मैं आपको ऐसे रीड नहीं कराऊंगी, बस बस ऐसे रीड नहीं करेंगे हम आज। डायरेक्ट आपने रीड करना होगा। क्या है ये? बस। ये क्या है? कब। ओके, इस तरह से आपने बताना होगा मेरे को। तो स्टार्ट करते हैं हम फिर। आ बस, आ बस, आ रेड बस, आ कब, आ कब। आपने साथ में स्पीक करना, ओके। आ कब, कब क्या होता है? लोइन का बच्चा, ओके। एज स्मॉल, स्मॉल कब, स्मॉल कब, स्मॉल, स्मॉल मीन्स छोटा, ओके। सम और स्मॉल कब, अ स्मॉल कब। दी कब इज, दी कब इज नी, न ई, ये ई और नियर, ओके। द कब इज नियर द बस, कब इज नियर द बस। नियर मीन्स पास में, कब जो है बस के क्या है? पास, ओके। सॉरी, द कब इज नियर द बस। साथ में स्पीक करोगे आप। अगेन से हम स्पीक करें इसको। आ बस, आ रेड बस, आ कब, आ कब, आ स्मॉल कब, आ स्मॉल कब। द कब इज नियर द बस, द कब इज नियर द बस, ओके। नेक्स्ट करते हैं हम। आ टब, आ टब, आ नट, आ नट, आ नट, आ स्मॉल नट, a small nut. The nut is in the tub. The nut is in the tub. Okay. नट क्या है? टब के अंदर है ना। इन मीन्स अंदर। दी नट, नट इज इन दी टब। अगेन से रीड करेंगे, आपने साथ में रीड करना, ओके। ए टब, ए टब, ए नट, ए नट, अ स्मॉल नट, a small nut. The nut is in the tub. The nut is in the tub. Okay. नेक्स्ट पढ़ते हैं हम। साथ में स्पीक करते रहना मेरे, तभी आपको अच्छे से रीडिंग आएगी, ओके। a gun, a gun, a hut, a hut, a small hut, a small hut. The gun is on, the gun is on the hut. The gun is on the hut. Yes, on means ऊपर, है ना। ऑन मीन्स ऊपर, जो गन है वो हट के क्या है? ऊपर है ना। यस, अगेन से रीड करें फिर, चलो। आ गन, आ गन, आ हट, आ हट, आ स्मॉल हट, a small hut. The gun is
on the hut. The gun is on the hut. Okay. अगेन से कंप्लीट रीड करते हैं फास्टली, आपने साथ में रीड करना. ओके. A bus, a red bus, a cub, a small cub. The cub is near the bus. The cub is near the bus. नियर मीन्स क्या होता है? पास में. ओके. कब क्या है? बस के पास है ना. ओके. नेक्स्ट करते हैं हम. A tub, a nut, a small nut. The nut is in the tub. The nut is in the tub. इन मीन्स अंदर. नट क्या है? टब के अंदर है ना. लास्ट वन कहते हैं हम. A gun, a hat, hut. A small hut. The gun is on the hut. The gun is on the hut. Okay. On means ऊपर. गन क्या है? हट के ऊपर है. ओके. ये हुआ हमारा रीडिंग वर्क. और नेक्स्ट यहाँ पे देखते हैं क्या मिला है हमें वर्क करने के लिए. बुक में है इसमें क्या? देखिए. Look at the pictures and write the missing letters. पिक्चर्स को देखना है हमें और जो मिसिंग लेटर है इनमें से राइट करना है. ओके. तो करते हैं फिर हम. ये क्या है? मग. क्या है ये? मग. ओ यानी सॉफ्ट. यू मग. ये क्या है? पप. क्या है? पप. डॉगी का बच्चे क्या होता है? पप. पप. ये क्या है? वेरी गुड. बताइए. यस. क्या है ये? टब. टब. क्या है? टब. ये क्या है? हट. हट. ये क्या होता है? बर्ड. बर्ड. ये क्या है? वेरी गुड. क्या है ये? गन. गन. नेक्स्ट देखते हैं. क्या है ये? यस. सन. सन. ये क्या है? कप. क्या है ये? कप. कप. ये क्या है? लोइन के बच्चे क्या होता है? यस. कब. ये कप. ये क्या है? कब. कब. ओके. ये हमारा वर्क कंप्लीट हुआ. अब देखते हैं हमारी वर्कशीट में क्या वर्क मिला है हमें. ये देखिए आपकी वर्कशीट है. इसमें क्या है? राइट द सेंटेंस. जो अभी आपने सेंटेंस रीड किया ना वो आपने यहाँ पे राइट करने हैं. ए बस, अ रेड बस, अ कब, a small cub. The cub is near the bus. Okay, वो आपने यहाँ पे राइट करना है. और नेक्स्ट क्या है? यहीं पे क्या? राइट द सेंटेंस. वो आप टप वाला सेंटेंस राइट करोगे. अ टप, अ नट,
अ स्मॉल नट, द नट इज इन द टब। वो आपने यहाँ राइट करना है। ओके, नेक्स्ट देखते हैं क्या है वर्कशीट नंबर 3। इसमें जो किया था ना हमने, लुक एट द पिक्चर्स एंड राइट द मिसिंग लेटर्स। यस, मिसिंग लेटर हमने राइट करना है, पिक्चर्स देखनी है क्या है उसके हिसाब से हमने राइट करना है। इसमें यू ही नहीं फिल करना, इसमें मैंने मिक्स दे रखे हैं ए टू यू, ठीक है। साउंड्स ये क्या है, सन, अ साउंड आ रहा है, मिस है ना यानी यू, न सन। ये क्या है, क्या होता है ये, यस बीन, डस्टबिन होता है ना, बीन, ब ई, साउंड ऑफ ई सेज ई किसका साउंड होता है, आई, यस, ब ई न, बीन। ये क्या है, 10, यस, ट ए साउंड किसका होता है, वेरी गुड, ई का, 10। ये क्या है, बैट, ब आ त, बैट, ब आ यानी ए, ब एट बैट। नेक्स्ट क्या है, ये क्या होता है, क्या है ये, डॉट, क्या है, डॉट, ड ओ ट, ड ओ क्या आएगा यहाँ पे, ओ, यस, क्या बन गया ये, डॉट। ये क्या है, यस, क्या है ये, पॉट, प ओ राइट नहीं किया ना, तो आपने करना है यहाँ पे मिसिंग लेटर, ये ओ है, प ओ ट, पॉट। लीजिए हमारा वर्क कंप्लीट हुआ। ये वर्कशीट थी आपकी 3rd। आज आपने क्या करना है, वर्कशीट नंबर 1 जो कि सेंटेंस राइट करने अभी आपने रीड किए थे वही, ठीक है। ओके, बाय, सी यू। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.